आपको बता दें कि घटना से एक ही दिन पहले सिद्धू मूसेवाला की सिक्योरिटी घटा दी गई थी। बताया जा रहा है कि गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के साथी और कनाडा में बैठे गोल्डी बराड़ ने सिद्धू मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी ली है। बहरहाल आपको बता दें कि इस घटना का एक सीसीटीवी फुटेज सामने आया है। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि सिद्धू मूसेवाला की गाड़ी जा रही है और उसका पीछा किया जा रहा है। इस सीसीटीवी फुटेज में असॉल्ट राइफल से चलाई गई गोलियों की आवाज रिकॉर्ड हो गई। ये वीडियो आप देखिए।